अल्हम्दुलिल्लाह जब मिरापुर सिटी में थे और यहाँ पर एचएस हाउस पर हमने ये 5 किलोवाट का सिस्टम ऑन किया है। इसमें हमने नाइट्रोक्स यूज़ किया है, एक ग्रे कलर वाला, और इसमें हमने 20 पैनल लगाए हैं 330 वाट ए ग्रेड, और एक पाइलोन टेज की बैटरी लगाई है। ये बड़ा बोर्ड इसलिए लगाया है क्योंकि ये यहाँ पर जो है ना, पहले एक बोर्ड लगा हुआ था छोटा, 2-3 बोर्ड लगे हुए थे, तो उसको मैंने अपग्रेड करके ये नया बोर्ड जो है ना प्लानिंग की है। सिस्टम अल्हम्दुलिल्लाह रनिंग में है और इसकी रिज़ल्ट जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह इस मौसम में भी 4500 वाट तक गई है। तो ये गर्मियों में और भी करंट ज़्यादा देगा। इस पर हमने जो है ना 2 एसियाँ लगानी है और प्लस घर का लोड है।